जैसे जैसे ऑक्सीजन की सप्लाई दिल्ली में बढ़ती है, केंद्र सरकार मेहरबान होकर ज्यादा ऑक्सीजन देता है, उतनी कम SOSs आती है। ऑक्सीजन तो एलोकेट कर दिया है, टैंकर्स क्यों नहीं दे रहे? प्रोबेबली ड्यू टू यू नो द सेंटर्स एपैथी टुवर्ड्स दिल्ली, देयर इनकंसिडरेट एटीट्यूड। सिटीजंस के लिए अभी तक कोई वॉर रूम क्यों नहीं बना है? हम हर SOS कॉल को केटर करते हैं, कहीं सिलेंडर भेजते हैं, कहीं लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन का ट्रक भेजते हैं। इन हाइंडसाइट, डू यू थिंक द दिल्ली गवर्नमेंट कुड हैव डन समथिंग बेटर टू हैव हैंडल्ड द ऑक्सीजन क्राइसिस? The Supreme Court on Friday, 7th May, reiterated its instruction to the center that the center has to provide 700 MT of oxygen to Delhi, the required amount of oxygen to Delhi. It's been over 3 weeks. We still see SOS messages from hospitals, from citizens crying for oxygen, saying that they will run out anytime. We have with us today Mr. Raghav Chadha from the Aam Aadmi Party government. Can you please tell us, can you please break it down for us? Raghav, what has been the bottleneck so far? Yesterday, Mr. Kejriwal, Delhi Chief Minister Kejriwal, thanked the Prime Minister for providing the adequate supply. And today, again, in the Supreme Court, we see the Delhi Council arguing that enough oxygen was not supplied to Delhi. So where has been the bottleneck so far? We've been praying before the center to be more charitable and generous when they consider the oxygen demand of Delhi. This demand that we have been putting forward before them, which is 976 metric ton of oxygen per day. This is not a weekly or a monthly demand. Per day, we require 976 metric ton of oxygen. This demand has been calculated on the basis of the formula given by the central government. It's not that we are exaggerating or we are overestimating our oxygen demand, etc. This is as per the central government's own formula. So there is no scope for over-reporting or overestimation, etc. Now, every state had put forward this demand before the central government. 18 states actually did. And out of those 18 states, 17 states got exactly as much oxygen as they had demanded for. And in some cases, even more than what they had demanded for. The only state that did not get as much as it demanded for, in fact, not even 50% of what our demand was, is the state of Delhi, which is most unfortunate. Now, these are times of pandemic. I don't wish to play politics. I don't wish to name political parties or political leaders. But what it certainly appears is that this has been probably due to, you know, the center's apathy towards Delhi, their inconsiderate attitude. Second problem is of logistics. Now, oxygen is a commodity that can't be applied in normal vehicles, in normal tanks, in normal trucks, in normal cars, etc. This is a specialized chemical and it can only be transported from place A to place B in a cryogenic tanker. Now, cryogenic tankers are not available in Delhi because Delhi is not an industry state. We also do not have a steel plant or an oxygen producing facility in Delhi. This is what the High Court also said, that simply because Delhi is not an industry state, they neither have cryogenic tankers, nor do they have steel furnaces, as well as oxygen plants. Similar, so therefore, it is incumbent on the central government to provide both the oxygen as well as the cryogenic tankers to ply oxygen. Mm-hmm. Now, the center, unfortunately, as far as oxygen is concerned, has allocated 590 metric ton on paper to us. But what we've been receiving for the last few days is much less than that, except with one or two exceptions. And as far as cryogenic tankers is concerned, the allocation of cryogenic tankers has not been made. And this has been our request to them, that just how you've allocated oxygen, you must also allocate cryogenic tankers to each state. Because in the absence of a cryogenic tanker, the provision of oxygen is of no meaning at all. You can't ferry, you can't ply the oxygen from place A to place B. So these two are essentially the problems. For these two problems, for both these two problems, the union government had filed an affidavit in the Supreme Court in which they said, number one, there is no shortage of liquid medical oxygen in the country. Currently, we are manufacturing 8,500 metric ton of oxygen across the country. If need be, we can increase this from 8,500
metric ton to 22,500 metric ton. It is roughly 1.5 times the oxygen that we're producing currently. So therefore, there is no dearth of oxygen in the country. Mm. Number two, as far as the tankers are concerned, the central government said that we have 1,631 tankers. Now, 1,631 tankers can easily ply 22, 23, 24,000 metric ton of oxygen. Therefore, there is no shortage of cryogenic tankers also. Because so currently... So, tankers kahan pe hai? Kin, matlab, have they allocated to some other state or have they not? Dekhi, ये जो टैंकर्स हैं ये पूरे देश भर में हैं, ये कई राज्यों में हैं। उदाहरण के तौर पे जैसे हम उड़ीसा की बात करते हैं, उड़ीसा के अंदर इंडस्ट्री है, उड़ीसा के अंदर स्टील मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं, ऑक्सीजन बनाने वाली फैसिलिटीज हैं, बड़ी बड़ी फर्नेसेस हैं। वहां पर उस राज्य में एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए इन क्रायोजेनिक टैंकर्स का इस्तेमाल होता है। तो दिल्ली जैसा जो एक औद्योगिक राज्य नहीं है, एक शहर है, ये यहाँ पे सर्विस इंडस्ट्री ज्यादा है, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग या स्टील बनाने की कंपनियां या ऑक्सीजन बनाने की बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां नहीं है। यहाँ पर क्रायोजेनिक टैंकर होने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो हाईकोर्ट ने भी स्वीकारा, हाईकोर्ट ने भी केंद्र सरकार को कहा कि आपको दोनों चीजें दिल्ली को मुहैया करानी पड़ेंगी, ऑक्सीजन भी और क्रायोजेनिक टैंकर। तो सेंटर का क्या कहना, क्यों नहीं, मतलब ऑक्सीजन तो एलोकेट कर दिया है, टैंकर क्यों नहीं दे रहे, कुछ रीजन उन्होंने दिया है अभी तक? देखिए, ऐसा है कि टैंकर्स क्यों नहीं दे रहे, इसका जवाब तो केंद्र सरकार ही दे सकती है, हम तो क्या ही बताएं उनके बारे में। हमने तो लगातार उन्हें कहा है कि भाई आप ही का एफिडेविट कहता है कि देश में ना ऑक्सीजन की कमी है, आप ही का एफिडेविट कहता है ना देश में क्रायोजेनिक टैंकर की कमी है, और आपने ही हर राज्य को जितना उसने मांगा उतना दे दिया, तो भाई हमसे ऐसा सौतेला व्यवहार क्यों, हमें भी दे दीजिए। हेल्थ मिनिस्ट्री का कहना है कि उनका एक सेंट्रल टीम है जो दिल्ली गवर्नमेंट का जो कंट्रोल टीम है, कंट्रोल रूम है, उनके साथ दे आर वर्किंग इन नेक्सस टू मेक श्योर दैट द टैंकर्स व्हिच आर कमिंग फ्रॉम हरियाणा एंड उत्तर प्रदेश दे डू नॉट फेस एनी प्रॉब्लम। डिस्पाइट दैट कपल ऑफ जस्ट 2-3 डेज बैक दिल्ली गवर्नमेंट रेज द इशू, जो टैंकर्स आ रहे थे बाहर से उनको रोक दिया गया था हरियाणा के सप्लाई प्लांट्स में। तो कम्युनिकेशन में इतना प्रॉब्लम क्यों हो रहा है सेंटर के साथ? नहीं देखिए, ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि अभी शुरुआती दिनों में ये देखा गया कि किसी एक राज्य ने हमारे राज्य में जो ऑक्सीजन आनी थी उसे रोक लिया और पहले अपने राज्य की पूर्ति करने की कोशिश करी, और उसकी वजह से दिल्ली को काफी सहना भी पड़ा, रुकावट भी आई। और हमने यही कहा कि इस समय आप इस हमारे देश की जनता को यूपी, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली में बांट नहीं सकते, हम सब भारतीय हैं। कोई हमारे यहाँ पे एक राज्य का दूसरे राज्य में जाना आना उस पर कोई रोक थोड़ी है। ऐसा थोड़ी है कि आप अगर यूपी के हैं तो दिल्ली वालों से कोई वास्ता नहीं, या दिल्ली वाले हैं तो हरियाणा वालों से कोई वास्ता नहीं, ऐसा तो नहीं है। लेकिन फिर भी देखा गया कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने, हरियाणा की सरकार ने, यहाँ तक कि राजस्थान की सरकार ने समय समय पर क्रायोजेनिक टैंकर को रोका गया, ऐसी खबरें भी अखबार में छपी, जो ठीक नहीं है। आप अगर एक कोई राज्य सरकार दूसरी राज्य में जा रही ऑक्सीजन के टैंक को रोक लेती है तो उससे अस्पतालों में जाता है, आप लोग सेंटर के साथ वो कम्युनिकेशन करते हैं और के, मतलब हाउ डज दिस वर्क आउट देन? हाँ बिल्कुल, हम कोशिश करते हैं, हम केंद्र सरकार को फोन करते हैं, केंद्र सरकार के अधिकारियों को, मंत्रियों को, सबको फोन करते हैं, कोशिश करते हैं कि वो हस्तक्षेप करें, उन राज्यों के मुख्यमंत्रियों से भी बात करते हैं। जैसे कि मुख्यमंत्री जी ने, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने एमएल खट्टर साहब जो हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं उनसे बात करी, योगी आदित्यनाथ से बात करी, हर मुख्यमंत्री से बात करके उन्हें बताया कि आप लोगों ने हमारा टैंक रोका हुआ है, उसे छोड़ दीजिए, क्यों रोका हुआ है, सारी बात करी। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री जी की बैठक में भी अरविंद केजरीवाल जी ने ये बात कही थी कि अगर प्रधानमंत्री जी खुद इसमें हस्तक्षेप करके एक फोन कर दें उस मुख्यमंत्री को कि खबरदार जो तुमने दिल्ली आने वाला टैंकर रोका कभी भी, तो मजाल है किसी मुख्यमंत्री की जो रोक दे? प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो बस एक ही बार बोलना है। तो हमने यहां तक उनसे अनुरोध किया था कि कृपया कर आप आने वाले टैंकर जो हैं उनको जो रोका जा रहा है उस पर कोई एक्शन ले और अन्य राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बात भी कर। कमिंग टू द कम्युनिकेशन बिट, आई कीप सीइंग योर ट्वीट्स रिस्पोंडिंग टू एसओएस मैसेज, एसओएस ट्वीट्स फ्रॉम डिफरेंट हॉस्पिटल्स अक्रॉस द सिटी जो ऑक्सीजन के लिए दे आर सेंडिंग आउट एसओएस मैसेजेस। सो हाउ डज दैट कम्युनिकेशन वर्क? डज अ हॉस्पिटल has to come to a point where it has to tweet out an SOS message for an MLA to respond to them, or is there a
proper official communication channel for the hospital to reach out and ask for oxygen? देखिए हमारी एक हेल्पलाइन है, एक हमारा वॉर रूम है जिसके अंदर बहुत ही आला अधिकारी बैठते हैं, बहुत ही योग्य, बहुत ही कॉम्पिटेंट, बहुत अनुभवी आईएएस ऑफिसर्स बैठते हैं और वो आईएएस ऑफिसर्स मिलकर ये पूरा वॉर रूम चलाते हैं। उसके अंदर हमें लगातार कॉल्स आती हैं, अस्पतालों से फोन आते हैं, हमें सोशल मीडिया के जरिए भी पता लगता है कि यहाँ पे ऑक्सीजन कम हो गई, यहाँ पर कम हो गई, यहाँ दिक्कत है, वहां दिक्कत है। हम हर एसओएस कॉल को केटर करते हैं, कहीं सिलेंडर भेजते हैं, कहीं लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन का ट्रक भेजते हैं, कहीं उसके सप्लायर के साथ उसका जो एक सप्लाई चेन एस्टेब्लिश था उसमें परेशानी आती है तो उसको ठीक कराते हैं। तो हर प्रकार से एसओएस को एड्रेस किया जाता है। और मैं रोजाना जब ये ऑक्सीजन बुलेटिन जारी करता हूँ तो कितनी एसओएस कॉल्स आई, कितनी एसओएस कॉल्स को एड्रेस किया गया, वो सारी जानकारी भी मैं उसके साथ जारी करता हूँ। और आप देखेंगे कि जैसे जैसे ऑक्सीजन की सप्लाई दिल्ली में बढ़ती है, केंद्र सरकार मेहरबान होकर ज्यादा ऑक्सीजन देता है, उतनी कम एसओएसेज आती हैं। अगर 700-750 मेट्रिक टन आ गई तो हमारे पास 8-10 एसओएस कॉल्स आई, लेकिन अगर ये 400 पे आ गई तो एसओएस कॉल्स 540-550-60 कॉल्स पे चली गई। जब मैं 60 कॉल्स कहता हूँ मतलब 60 अस्पताल कॉल करते हैं, 60 मरीज नहीं, 60 अलग अलग हॉस्पिटल्स की, हमारे हॉस्पिटल में आज ऑक्सीजन सप्लाई खत्म हो गई, किसी अस्पताल में 100 बेड है, किसी में 200, किसी में 300। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी सारी जिंदगियों का सवाल है ऑक्सीजन। और मुझे विश्वास है कि हो सकता है अब क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की लगातार इंटरवेंशन इस मुद्दे पे रही हैं, वो लगातार हस्तक्षेप कर केंद्र सरकार को कह रहे हैं सप्लाईज देने के लिए, मुझे लगता है कि केंद्र सरकार अब इनके इंटरवेंशन के बाद, जुडिशियल इंटरवेंशन के बाद, हमारे लिए थोड़ा मेहरबान होते हुए हमें जितनी जरूरत है उतनी ऑक्सीजन देगा। लास्ट टू क्वेश्चंस राघव, फर्स्ट इज जो वॉर रूम के बारे में आप बात कर रहे हैं कि वो हॉस्पिटल्स के लिए है, कंट्रोल रूम है जहाँ पे हॉस्पिटल्स फोन करके एसओएस जारी कर सकते हैं, तो अभी तक सिटीजंस के लिए क्यों नहीं बना है? आप गवर्नमेंट, देयर इज एन इनफॉर्मल हेल्पलाइन व्हिच इज देयर, देयर इज अ इनफॉर्मल वॉर रूम, बट ये सवाल आप हेल्थ मिनिस्टर साहब से पूछेगा। बिल्कुल पूरे मैकेनिज्म है, इनफैक्ट हमने तो एक एक अस्पताल का हेल्पलाइन का नंबर जारी किया हुआ है अपनी कोविड ऐप पे। अस्पताल का तो है, मैं बोल रही हूँ सिटीजंस के लिए अभी तक कोई वॉर रूम क्यों नहीं बना है जहाँ पे वो फोन करके एटलीस्ट जो पूरा ट्रायोजिन का फॉर्मूला वो कर सकते हैं। अलग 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 चीजें हैं, एक चीज नहीं है। ऑक्सीजन के लिए अलग हेल्पलाइन है, रेमडेसिविर की कमी है उसके लिए अलग हेल्पलाइन है, कोई काला बाजारी कर रहा है उसकी रिपोर्ट करने के लिए अलग हेल्पलाइन है। तो हमने अलग अलग सेगमेंट्स में इसे बांटा हुआ है। एक नंबर जो सब कोई फॉर्मल वॉर रूम है अभी तक, मतलब जो कोविड रिस्पांस कर रहे फॉर सिटीजंस, फॉर नॉट फॉर हॉस्पिटल। बिल्कुल है हेल्थ मिनिस्टर साहब के ऑफिस के साथ ही है और वो खुद हेल्थ मिनिस्टर साहब उस वॉर रूम का हिस्सा है। ओके, इन हाइंडसाइट डू यू थिंक द दिल्ली गवर्नमेंट कुड हैव डन समथिंग बेटर टू हैव हैंडल्ड द ऑक्सीजन क्राइसिस in terms of maybe setting up oxygen plants in the last one year, because I mean there was no stopping oxygen. Hindsight is always 2020, so therefore this question itself is something that I think every government, every administration must sort of think about, introspect, etc. As far as oxygen plants are concerned, Prime Minister CARES Fund was allotted For the 162 plants, but nothing stopped the Delhi government from allotting funds for its own oxygen plants. Correct. So that 162 plants never met, they never saw the light of the day, simply because the contractor, which the central government had hired, ran away with all the money. In fact, it's come out to be a big scam now, and which needs a thorough investigation. However, of course, I think every government and administration is wiser now. And every government is, at least my government has started importing plants from France. We are in the process of setting up big, big PSA plants, etc. And we will certainly ensure that this oxygen crisis is very soon becomes a thing of the past. Thank you so much, Raghav. Thank you so much for joining us.